आज है हमारे पास रेड मैजिक 8 प्रो प्लस। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। सबसे पहले इसके बॉक्स में मिलती है हमें किताबें, कुछ काम की चीज़ें, जिसके अंदर रखा हुआ है ट्रांसपेरेंट केस। एंड इसके अंदर मिलता है चार्जर 165 वॉट का एंड डाटा केबल। एंड मेन फ़ोन की बात करें तो इसके अंदर आता है स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 प्रोसेसर इसके अंदर आता है। एंड आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल, बैक में 15+8+2 मेगापिक्सल का कैमरा आता है। एंड अगर ये इंडिया में लॉन्च होता तो इसका प्राइस 60,000 के अंदर आ सकता था, लेकिन ये इंडिया में कभी लॉन्च ही नहीं होने वाला।